नमस्कार दोस्तों, आज हम फिर आपके लिए एक भूतिया सड़क की कहानी लेकर आए हैं। कहानी शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। तो हम सीधे अब आते हैं अपनी कहानी पर, जो कि एक ट्रक ड्राइवर पर आधारित है। ये कहानी उत्तराखंड के एक छोटे से गांव से शुरू होती है, जिसका नाम सिद्धपुर है। सिद्धपुर पहाड़ों के बीच बसा एक शांत और खूबसूरत गांव है, लेकिन यहाँ एक सड़क है जिसे लोग मौत की सड़क कहते हैं। लोग मानते हैं कि इस सड़क पर भूतिया ट्रक घूमता है, जो किसी को भी परेशान कर सकता है जो रात में इस रास्ते से गुजरता है। राजीव नाम का एक ट्रक ड्राइवर जो बहुत बहादुर और साहसी है, वह इन भूतिया कहानियों पर यकीन नहीं करता और अक्सर राजीव ने अपनी ट्रक तैयार की। रात के खाने के बाद उसने अपनी पत्नी से विदा ली, जिसकी हेडलाइट बहुत चमक रही थी। राजीव ने स्पीड बढ़ा दी, लेकिन वह ट्रक उसके करीब आता जा रहा था। उसने ट्रक का हॉर्न बजाया, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। राजीव को एहसास हुआ कि ये वही भूतिया ट्रक है जिसकी कहानियां उसने गांव वालों से सुनी थी। उसके रोंगटे खड़े हो गए, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। उसने मिरर में देखा कि ट्रक के अंदर कोई ड्राइवर नहीं था, स्टीयरिंग खुद ब खुद। राजीव ने ब्रेक मारकर अपनी ट्रक रोकी, लेकिन भूतिया ट्रक उसकी ट्रक के बगल में रुक गया। अचानक उस ट्रक से भयानक आवाजें आने लगी, जैसे किसी की चीखें और दर्द भरी कराहें। राजीव ने हनुमान चालीसा पढ़नी शुरू की, लेकिन आवाजें और तेज हो गईं। डर के मारे राजीव ने अपनी ट्रक स्टार्ट की और पूरी स्पीड से गांव की ओर भागा। वह सीधा गांव के मंदिर पहुंचा, जहां एक साधु बाबा बैठा थे। राजीव ने साधु को सारी बात बताई। बाबा ने कहा, ये कोई साधारण ट्रक नहीं है। सालों पहले एक ट्रक ड्राइवर इस सड़क पर दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। उसने शराब पी रखी थी और रात में तेज स्पीड में चला रहा था। दुर्घटना में उसकी मौत हो गई, लेकिन उसकी आत्मा अब भी इस सड़क पर भटकती है। साधु बाबा ने कहा, अगर तुम्हें बचना है तो तुम्हें उस आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करनी होगी और उसे सीधे मोक्ष दिलाना होगा। राजीव ने हिम्मत दिखाई और अगले दिन फिर से उसी सड़क पर गया। इस बार उसने ट्रक में कुछ धार्मिक चीजें रखी, हनुमान जी की मूर्ति, धूप बत्ती और एक भगवत गीता। उसने जैसे ही उस जगह पर पहुंचा, धूप बत्ती जलाई। अचानक भूतिया ट्रक फिर से प्रकट हुआ। राजीव ने अपनी आंखें बंद कर ली और उस आत्मा के लिए प्रार्थना करने लगा। उसने कहा, हे आत्मा, मैं तुम्हें कष्ट से मुक्त कराना चाहता हूँ। जो तुम्हारे साथ हुआ उसके लिए मैं प्रार्थना करता हूँ कि तुम्हें शांति मिले। आश्चर्यजनक रूप से धुंध हटने लगी और ट्रक की आवाज धीमी पड़ गई। राजीव ने जब आंखें खोली तो भूतिया ट्रक गायब हो चुका था। एक शीतल हवा का झोंका आया, जैसे किसी ने उसे धन्यवाद दिया हो। राजीव ने यह घटना गांव में सभी को बताई। साधु बाबा ने कहा कि आत्मा को मोक्ष मिल गया है और अब वह सड़क सुरक्षित हो चुकी है। गांव के लोग राजीव की हिम्मत की तारीफ करने लगे। उस दिन के बाद किसी ने उस सड़क पर भूतिया ट्रक नहीं देखा। राजीव अब भी ट्रक चलाता है, लेकिन उसने एक सबक सीखा है। हर आत्मा को सम्मान देना चाहिए और कभी भी लापरवाही से गाड़ी नहीं चलानी चाहिए। ये कहानी हमें सिखाती है कि चाहे हिम्मत कितनी भी डर क्यों ना हो, हिम्मत और सच्ची प्रार्थना से हम किसी भी बुरी आत्मा को शांति दे सकते हैं। ये भी एक सबक है कि शराब पीकर वाहन चलाना खतरनाक हो सकता है, जो कई अनचाही घटनाओं का कारण बन सकता है। सच्ची प्रार्थना और हिम्मत से हर डर को जीत सकते हैं।